बुखार हो गया है? कितना बुखार हुआ है लकी? अच्छा, कौन सी मेडिसिन लेती हो आप? ये वाली, ये वाली। इसका नाम क्या है? मैंने ओरिब्रो। ओरिब्रो? अच्छा, और एप्पल। एप्पल वाली है? वाओ। और ये भी पांडा। पांडा वाली भी है? वाओ। कौन भी लेता है ये मेडिसिन्स? मैं क्या हुआ है आपको? बुखार। और ये क्या हो रहा है? कफ हो रही है। कफ हो रही है? क्यों इतनी ज्यादा कफ हो गई है? ये एक ये पिया, एक ये पिया, बस एक ये पिया, एक ये पिया, एक ये पिया, एक ये पिया। उफ अल्लाह, इतनी दवाई किसने दी? इतनी सारी मेडिसिन बाबा ने। बाबा ने पिलाई है आपको? फिर आपको यमी लग रही थी मेडिसिन? ये खट्टी लग गई थी। ये खट्टी बात है, बाबा ने पिला दी थी, मुझे पिलाया। यमी कौन सी लगती है आपको इसमें से? मुझे ये नहीं अच्छी लगती, मैं ऐसा मानूंगी। ये नहीं अच्छी लगती है आपको? यमी कौन सी है? एक ये। अब मैं ऐसे करूंगी ना। इन सब में से यमी मेडिसिन कौन सी है? ये करूँ ना चेंज। जो आपकी फेवरेट है वो कौन सी है? वो जुबान की। ये क्या कर रही हो? हाउस बना रही हूँ। ये हाउस बना रही हो? ये ऐसे कर रही हूँ। ऐसे कर रही हो? ऐसे ऐसे तो गिर रही है सारी। गिर रही है। चलो मैं आपको दिखा। चलो जाके रखो सारे मेडिसिन।